वेलकम टू दीप्स किचन। आप सबने वो ऐड ज़रूर सुना होगा। जब हम छोटे थे अक्सर वो सुना करते थे ऐड, तो जिसमें एक पर्सन दूसरे से पूछता है, अरे भाई सर्दी है? वो कहता था हाँ। गला ख़राब है? हाँ। और नोज़ में खुजली है, नाक बंद है? अरे हाँ भाई हाँ। तो उसमें उनको बोला जाता था कि भाई अरे डी कोल्ड क्यों नहीं लेते हो? तो अब हमने क्या करना है, डी कोल्ड नहीं लेना है। अगर आपका सर्दी है, ज़ुकाम है, नाक बंद है ना, मतलब आपका नोज़ बिल्कुल रेड हुआ पड़ा है, आपको हेडेक भी है, तो हमने कोई डी कोल्ड कुछ नहीं लेना है, ऐसी कोई मेडिसिन नहीं लेनी है। उसके लिए मैं आपके साथ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग होम रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ, जो कि अक्सर ही हमारी दादी नानी या आपको भी किसी ने बना के दी होगी, और आज उसी की यादें ताज़ा करने जा रही हूँ। और वो होम रेमेडी है जिसको आपको रात को लेने से आपका कोल्ड बिल्कुल ठीक हो जाएगा। आज की जो हमारी रेसिपी है उसका नाम है बेसन का शीरा। यस, इसके इंग्रेडिएंट्स हैं, सबसे पहले तो बेसन है हमारे पास 1 बड़ा चम्मच, एंड साथ में आधा टीस्पून, हाफ टी स्पून टर्मरिक पाउडर, एंड करीब 1 चम्मच देसी घी, एंड साथ में है इलायची एंड सिनेमन पाउडर, एंड थोड़ा सा मिल्क। अभी हमने एक पैन लिया है और पैन में मैं डालूँगी थोड़ा सा देसी घी, और उसमें देसी घी में हम डालेंगे इलायची और सिनेमन पाउडर। ये बहुत जल्दी सड़ जाता है, इसको साथ साथ चलाते रहना पड़ेगा। एंड साथ में मैं डाल रही हूँ बेसन, और इसी के साथ टर्मरिक। इसको सबको साथ में आपने पकाते रहना, इसको हिलाते जाना है ताकि वो सड़ ना जाए। जब ये अच्छे से रोस्ट हो जाए तो हम इसमें ऐड करेंगे मिल्क। अभी अगर आपको वेट का इशू है कि वेट इंक्रीज़ ना हो जाए, तो आप इसमें सूखा सूखा ऐसे रख सकते हो, लेकिन अगर ऐसा कोई इशू नहीं है तो आप इसमें देसी घी थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हो। एंड अब जैसे हमारा ये ऑलमोस्ट हो चुका है, तो एंड में हम लोग डालेंगे मिल्क। तो थोड़ा सा मिल्क डाल के इसको हमने हिलाते रहना है, एंड बिल्कुल मिल्क थोड़ा सा ही डलेगा। और उसके बाद जैसे हमने बच्चों को देना है, तो बच्चों को हम लोग अगर वो ऐसा नहीं पीते तो मीठे की जगह पे हम लोग उसको मिश्री डाल सकते हैं। अब ये हो चुका है, एंड इट्स डन। हमारा शीरा रेडी है। आप इसको रात को सोने से पहले गर्मा गर्म आपने लेना है, ठंडा नहीं करना है। ये लेने के बाद अगर आपने 2-3 घूंट दूध पीना हो तो वो आप ले सकते हो। उसके बाद आप आराम से सो जाइए, सुबह उठोगे आपको बहुत ही फ्रेश फील होगा। थैंक यू, हैव अ नाइस डे।